السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وجميع الأولياء والصالحين وعلينا معهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم صدق الله مولانا العظيم فقال الله سبحانه وتعالى إلى مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم معزز ناظرین سامعین محترم خطبہ مسنونہ میں میں نے جس آیت مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہوں یہ سورۃ الجمعہ کی ابتدائی آیات ہیں اور آج میں جس موضوع پر گفتگو کر رہا ہوں اور جس شخصیت پر گفتگو ہے میری مراد امام الائمہ سراج الامہ حضرت نعمان بن ثابت المعروف حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق کچھ اہم ترین باتیں آپ کے گوشے گزار کرتا چلو۔ معزز ناظرین سامعین محترم، یہ آیت مبارکہ جس کی میں نے تلاوت فرمائی سورۃ الجمعہ کی، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، جب یہ آیت مبارکہ کا نزول ہوا اور آقا علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے جماعت پہ تشریف فرما تھے، اور اس وقت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جب یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ ہم نے اپنے حبیب کو امیین کے درمیان مبعوث فرمایا اور رسول منہم اپنے رسول کو مبعوث فرمایا جو تم پر اللہ کی آیتوں کی تلاوت فرمانے والے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم نفوس کا تزکیہ فرمانے والے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ کتاب کی تعلیم اور حکمت کا علم عطا فرمانے والے۔ اللہ رب العالمین نے جب اس آیت مبارکہ میں یہ تذکرہ فرمایا، ذکر فرمایا، اس وقت حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت صحابہ کرام کی جماعت میں جلوہ گر تھے اور حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پشت مبارک پر آپ کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر فرمایا، کیا حدیث کے پاک کے الفاظ ہے کہ لو کان الدین عند ثریا، اگر دین اوج ثریا کی بلندگی پر بھی ہوگا، بلندی پر ہوگا، تو وہاں سے بھی اہل فارس میں سے ایک شخص ہوگا، وہاں سے بھی دین کی معرفت کو حاصل فرمائے گا۔ یعنی آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر دین جو ہے اوج ثریا کہتے ہیں ایک بلند ستارے پر، اتنی بلندی پر بھی علم ہوگا، اگر تو سرکار نے فرمایا اوج ثریا پر بھی اگر علم ہوگا، سرکار نے مثال دے کے فرمایا، تو اہل فارس میں سے ایک شخص وہاں سے بھی جو ہے دین کی معرفت کو حاصل فرمائے گا۔ تو اب آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے جو ذکر فرمایا کہ اہل فارس میں سے ایک شخص ہوگا وہاں سے بھی دین کی معرفت کو حاصل فرمائے گا، اب اس حدیث کی شرح میں محدثین اکرام بالاتفاق فرماتے ہیں کہ اس سے مراد جو آقا نے فرمایا کہ اہل فارس میں سے مراد سلمان فارسی نہیں تھے، بعض لوگوں کو یہ خیال ہوا کہ شاید سرکار دو عالم نے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان میں فرمائی، نہیں، کہ سرکار دو عالم نے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یعنی کاندھے پر پشت پر ہاتھ رکھ کے فرمایا کہ ان کی قوم میں سے ہوگا، اہل فارس میں سے ہوگا، کیونکہ سلمان فارسی فارس سے تھے، آقا نے فرمایا کہ اہل فارس میں سے وہ شخص ہوگا، اگر دین اس وقت جو ہے اوج ثریا کی بلندگی پر بھی ہوگا تو وہاں سے بھی وہ شخص دین کی معرفت کو حاصل کرے گا۔ تو اس سے مراد سلمان فارسی نہیں ہے، سرکار دو عالم نے فرمایا ان کی نسل سے اہل فارس میں سے ہوگا، اہل فارس میں سے ہوگا، فارسی النسل ہوگا فرمایا سرکار نے، تو اس سے مراد جو ہے صرف اور صرف امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات بابرکت ہے۔ آئیے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ محدثین کرام کی زندگیوں کو پڑھیں گے، امام بخاری کو دیکھیں گے، امام بخاری بخارا سے تھے،
इमाम मुस्लिम निशापुर से थे, इमाम तिर्मिजी तिर्मिज से थे, इमाम नसाई नसा से थे, इमाम इब्न माजा कज़वयन से थे, इमाम अबू दाऊद सजिस्तान से थे, इमाम मालिक मदीना से थे, इमाम शाफई अस्खलान से के बाद मक्कतुल मुकरमा में आबाद हो गए, इमाम अहमद बिन हम्बल बगदाद से थे। ये सब के सब जो है कुरैश थे, अरबी नस्ल थे, कोई भी इनमें से फारसी नस्ल नहीं था। बिल इत्तेफाक तमाम मुहद्दिसीन की अगर हयात को, उनकी जिंदगियों को उठा के देखेंगे, वो कुरैश थे, अरबी नस्ल थे, किसी का भी ताल्लुक जो है फारसी नस्ल से नहीं था। इस हदीस के मिस्दाक सिर्फ और सिर्फ इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला की ज़ात बाबरकत है। सरकार दो आलम ने फरमाया कि अगर दीन औजे सुरैया की बुलंदगी पर भी होगा तो वहां से भी वह शख्स दीन की मारिफत को हासिल करेगा, उसका ताल्लुक जो सरकार ने फरमाया अहले फारस में से होगा। तो बिल इत्तेफाक तमाम मुहद्दिसीन में से अगर कोई फारसी नस्ल थे वो हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ाते बाबरकत है। आइए मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन मोहतरम, हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है आपकी विलादत बसआदत 80 हिजरी में हुई और आपका विसाल 150 हिजरी में हुआ। और इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप ताबई हैं और कई सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि तआला अजमईन से आपने मुलाकात फरमाई और आपने उनसे इक्तिसाब फैज़ हासिल किया, उनसे इल्म को हासिल किया, उनसे आपने अहादीस को हासिल किया। यानी इमाम आजम अबू हनीफा के जो तबका है असातिज़ा शुयूख का, सबसे पहले तबका इमाम आजम ने जिनसे हदीस को लिया है असातिज़ा शुयूख के एतबार से, वो सहाबा कराम का तबका है। तो इमाम आजम ताबई हैं और आप जो है सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि तआला अजमईन से आपने मुलाकात की और आप सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि तआला अजमईन से इमाम आजम ने हदीस को आपने समाअत फरमाई, वो हदीस को आपने सुना, हदीस को आपने लिया। तो इमाम आजम के असातिज़ा शुयूख में पहला तबका सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि तआला अजमईन का तबका है। और मैं आपको एक खास बात बताता चलूं कि हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अगर शुयूख के एतबार से इन्फ़िरादियत देखा जाए, इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शुयूख की एतबार से इन्फ़िरादियत अगर देखा जाए और दिगर आइमा हदीस के अगर ज़ात को देखा जाए, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला के असातिज़ा शुयूख 1080 है, इमाम मुस्लिम के 220 है, इमाम तिर्मिजी के 221 है, इमाम अबू दाऊद के 170 असातिज़ा हैं, इमाम नसाई के 450 हैं। इसके बरअक्स हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के असातिज़ा शुयूख के एतबार से देखा जाए, 4000 असातिज़ा शुयूख से इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ा। सुभान अल्लाह, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन आपके असातिज़ा शुयूख और 4000 असातिज़ा शुयूख में वो बड़े बड़े अजिल्ला जलील क़द्र ताबईन हैं जो इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जिनकी सोहबत को इख्तियार फरमाया। इमाम हम्माद आपके उस्ताद हैं और इसके अलावा आपके हमअसर को देखा जाए, बड़े बड़े इमाम शाफी, बड़े बड़े अजिल्ला उस जमाने के जितने हैं, इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उन अजिल्ला अकाबरीन व ताबईन की सोहबत को इख्तियार किया और तकरीबन आपके असातिज़ा शुयूख की अगर एतबार से देखा जाए तो तकरीबन 4000 असातिज़ा शुयूख से इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ा। तो सुभानअल्लाह, ये इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो है इन्फ़िरादियत है। और दूसरी बात यह इमाम आजम अबू हनीफा के ताल्लुक से, इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आपने जब हुसूल इल्म के लिए, इक्तिसाब फैज़ के लिए आपने जो मराकिस, पहला जो मरकज जहां आपकी विलादत बसादत यानी कूफा, कूफा में जितना इल्म था इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वहां से समेटा उस इल्म को। इसके अलावा आपका दूसरा जो सफर रहा इमाम आजम अबू हनीफा का, पहला सफर आपका कूफा, दूसरा सफर हरमैन शरीफ है इनका, और सहाबा कराम से आपने जियारत की, वहां से आपने हदीस के इल्म को लिया। तो पहला जो आपका सफर कूफा का, वहां से आपने सबसे पहले इल्म को हासिल किया। उसके बाद दूसरा आपका जो सफर है वो सफर हरमैन शरीफैन का, और तीसरा जो आपका सफर है वो है बसरा का। तो गोया पता ये चला कि उस जमाने में कूफा में जितना इल्म था इमाम आजम ने हासिल किया, हरमैन शरीफैन में जितना इल्म था आपने वहां से हासिल किया, बसरा में जितना इल्म था आपने वहां पर आपने इल्म को हासिल फरमाया। और आइए एक बात खास बात बताता चलूं कि जब इमाम आजम के असातिज़ा शुयूख की अगर इन्फ़िरादियत देखा जाए, 4000 असातिज़ा शुयूख इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के, तो जिनके असातिज़ा शुयूख की तादाद 4000 हो, उनके शागिर्दों की तादाद का आलम क्या होगा। और इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्दे तो इतने बेशुमार हैं और उन शागिर्दों के अंदर से 40 ऐसे आपके शागिर्द हैं जो दर्जा इश्तिहाद को पहुंचे हैं,
सुभान अल्लाह। इमाम आजम के शागिर्दों की बात बता रहा हूं कि इमाम आजम के शुयूख तो 4000 है और जिनके शागिर्दों की तादाद का क्या अंदाजा किया जा सकता है। उन शागिर्दों के अंदर भी 40 ऐसे आपके शागिर्द हैं जो इश्तिहाद के मकाम पर पहुंचे हुए, इश्तिहाद के मकाम पर पहुंचे हुए, जिनमें अगर आप देखेंगे इमाम अबू यूसुफ को देख लें, इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी को देखें, इमाम हम्माद बिन अबी हनीफा को देखें अपने बेटे, इमाम जुफर को देखें, इमाम अब्दुल्ला बिन मुबारक को देखें, इमाम वकी बिन जरा को देखें, इमाम दाऊद बिन नसीर को देखें, ये ऐसे शागिर्दे हैं जो मकाम इश्तिहाद पर पहुंचे हुए हैं। सुभान अल्लाह, यह मकाम इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला अन्हु का है और आपके शागिर्दों का ये मकाम, ये मर्तबा है। तो नाज़रीन सामईन मोहतरम, इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी जो है इल्म के हुसूल में और पढ़ने पढ़ाने में गुजरी, लेकिन आपका जो कारोबार था वो तिजारत का कारोबार था आपका, और ऐसी पाक शफाफ आप तिजारत फरमाया करते। आपकी तिजारत को बड़े बड़े अजिल्ला उलमा मुहद्दिसीन तशबीह देते थे, मिसाल देते थे कि सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला की जो तिजारत थी वो तिजारत की नजीर अगर हम किसी में देखते हैं तो इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला की जाति बरकत में देखते हैं। तो आपकी तिजारत को सिद्दीक अकबर की तिजारत से जो है तशबीह दी जाती थी। एक वाकया मैं आपके सामने बताता चलूं कि इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला की जो तिजारत थी वो कपड़ों का कारोबार था। एक वाकया आपकी सीरत के अंदर ये बात आती है कि हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला ने एक मरतबा आप अपनी दुकान से जो है जो कपड़ों का जो तिजारत का जो मामला था और बड़े बड़े जो है आपके कपड़ों के बंडल बड़े बड़े जो है आपके पास से वहां से निकला करते थे। एक दफा आपने अपने जो है कादिम को कहा कि देखो ये जो कपड़ों का ये जो मेरे पास बंडल रखे हुए हैं उसके अंदर जो है एक कपड़े के अंदर नक्श था। तो आपने फरमाया कि जब तुम इसको बेचो तो जो है इस कपड़े का नक्श बताकर बेचना। अब आपकी सीरत पे ये बात मौजूद है, जब वो वापस पलट के आए तो उस दिन आपने उस बेचने वाले से पूछा कि क्या किया, तुमने कहा कि पूरे मैंने कपड़ों को जो है ना बेच दिया मैंने। तो फरमाया इमाम आजम ने पूछा कि जो बंडल में कपड़ों के जो नस था क्या तुमने उसको बताकर बेचा। फरमाया नहीं हजरत मैं भूल गया, वो जो नस था वो कपड़े के बंडल में मैं उसको बताकर बेचना भूल गया। तो इमाम आजम ने पूछा तुमने किसको बेचा, शायद याद करो उसके पास पहुंच जाए। तो उस बेचने वाले ने कहा कि इमाम आजम से कहा कि मैंने बेच दिया, मुझे ख्याल नहीं कि मैंने किसको बेचा। तो सीरत के अंदर ये बात मौजूद है कि उस दिन जो कपड़ा बिका था उसकी कुल कीमत जो है 30,000 दीनार थी। उस वक्त में इमाम आजम ने कहा कि बस वो 30,000 दीनार आपने लेकर वो पूरे का पूरा 30,000 दीनार आपने जो सदका व खैरात कर दिया अल्लाह के लिए। अल्लाह अकबर, ये आपकी तिजारत थी। तो आपकी तिजारत को तशबीह दी जाती थी उस जमाने में, अबू बकर सिद्दीक की तिजारत से तशबीह दी जाती थी। वो शख्सियत इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला अन्हु की। आखिरी बात हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला अन्हु की, अगर ज़ुहद व तक़्वे को देखा जाए, मामूलात को देखा जाए, इमाम आजम की क्या शान है कि 30 साल इमाम आजम ने मुसलसिल रोजे रखे, 30 साल तक आपने एक रकात में कुरान मजीद को खत्म फरमाया, 40 साल आपने शाम के वजू से फजर की नमाज अदा फरमाई, और जिस मकाम पर आपकी वफात हुई, जिस मकाम पर आपका विसाल हुआ, उस जगह पर आपने 7,000 दफा कुरान मजीद की तिलावत को खत्म फरमाया था उसको, और आपने मुकम्मल 55 हज किए, आपने 55 हज किए, और आखिरी जब हज बैतुल्लाह की सादत आपको हासिल हुई तो आपने जो है खुदाम वहां के जो खिदमत करने वाले जो हज बैतुल्लाह की जो खिदमत करने वाले उनसे इजाजत लेकर आप हरम शरीफ के अंदर जो है खाने काबा के अंदर दाखिल हुए। सीरत पे ये बात मौजूद है, आपने वहां पर खड़े रहकर 2 रकात नमाज अदा की, 1 रकात में 1 पांव पे वजन डालकर 15 पारे आपने तिलावत फरमाए, और दूसरी रकात में बाएं पैर पर आपने वजन डाला और आपने वहां पर दूसरी रकात में 15 पारे मुकम्मल तिलावत फरमाई। इस तरह मुकम्मल 2 रकात में आपने कुरान मजीद की तिलावत फरमाई, और जब कुरान मजीद की आपने 2 रकात में तिलावत मुकम्मल की उसके बाद अपने हाथों को अल्लाह की बारगाह में उठाकर दुआ की, परवरदिगारे आलम मौला जो तेरी पहचान ने कहा, तेरी मारिफत का जो हक था मौला मैंने तुझको पहचाना, जैसे तेरी पहचानने का हक था मौला वैसी मारिफत के साथ मैंने तुझे पहचाना, लेकिन तेरी जो इबादत करने का जैसा हक था मेरे मौला मैं वैसा कर नहीं सका। अल्लाह अकबर, वो इमाम आजम वो नहीं पाए जो कहते हैं कि मौला तेरी पहचान तेरी मारिफत का जैसा हक था मैंने उसको मौला तुझे पहचाना, लेकिन तेरी इबादत का जैसा हक था उसको अदा नहीं कर सका। अल्लाह अकबर, वो इमाम आजम है। तो आपने जब दुआ की हातिफ गैबी से आवाज आई, ए नुमान हमने तेरी इबादत को कबूल फरमा लिया, और फरमाया एक आवाज ये भी आई कि ए नुमान जो तेरी तखलीद करेंगे जो तेरी पैरवी करेंगे हमने उनकी बख्शिश व मगफिरत फरमाई।
अल्लाह अकबर। ये शान हजरत इमाम आजम अबू हनीफा की, इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला के ये जोहद, ये तकवा, ये बरा। और आपने जो मसाइल इस्तेमाल किए वो मसाइल कितने इमाम आजम ने इस्तेमाल किए, कुरान व सुन्नत की रोशनी में इमाम आजम ने जो मसाइल को इस्तेमाल फरमाया उनकी तदाद 83,000 है। 83,000 मसाइल आपने इस्तेमाल, जिनमें 38,000 का ताल्लुक जो है इबादत से था और 45,000 का ताल्लुक जो है मामलात से था। 83,000 में से 38,000 का ताल्लुक जो है उन मसाइल का इबादत से मुताल्लिक था, और उसमें बकिया 45,000 का जो ताल्लुक था वो मसाइल का वो जो है मामलात के मुताल्लिक था। अंदाजा कीजिए, बाज़ लोगों ने फरमाया कि आपने जो ऐसे उसूल आपने जो है जो ज़ाब्ते इस्तेमाल फरमाए वो तकरीबन 83,000 हैं, और उससे उम्मत ने करोड़ों मसाइल का इस्तेमाल फरमाया जो उसूल आपने बनाए थे उस वक्त। तो गोया इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला की जो जिंदगी है बड़े तकवा जुहद में, और आपने 4,000 असातिदा शुयूख से पढ़ा, हजारों आपके शागिर्द रहे, पूरी जिंदगी आपने खाल अल्लाह खाल रसूल में गुजार दी। और हजरत इमाम आजम अबू हनीफा की शख्सियत के ताल्लुक से आप पे कुछ हालात जिंदगी के ताल्लुक से मैंने कुछ बातें आपके सामने रखी। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में 10 बदुआ हो, परवरदिगार आलम हम सबको हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह तआला से मोहब्बत करने और आपके तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। वमा अलैना इल्ल अल बलाग, वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।